अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेक्नोलॉजी हाउस यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको हैमस्टर कॉम्बैट की एक हिडन फीचर के बारे में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह आप डेली कम्बो कार्ड को क्लेम करके मैनिंग इंक्रीज़ करते हैं और रिवार्ड हासिल करते हैं, उसी तरह यहाँ पे एक नई अपडेट आई है। इस नई अपडेट में आपने एक कोड को यहाँ पे टाइप करना होता है, कुछ लेटर यहाँ पे आपने टाइप करने हैं, जिससे आपकी मैनिंग मज़ीद इंक्रीज़ होगी और आपको रिवार्ड हासिल होगा। तो ये सारा कुछ आपको डिटेल के साथ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है और वीडियो को स्किप नहीं करना। दोस्तों, जैसे ही आप अपना टेलीग्राम ओपन करते हैं और अपने हैमस्टर कॉम्बैट की एप्लीकेशन जहाँ पे आप ये माइन कर रहे होते हैं उसको ओपन करते हैं, तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे प्ले पे क्लिक करेंगे, ये कुछ देर लोडिंग में लेगा, वो नेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। तो जैसे ही एप्लीकेशन ओपन होगी तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो होगा। काफ़ी सारे दोस्त यहाँ पे कुछ माइन भी कर रहे होंगे, लेकिन जो न्यू यूज़र हैं जिनको पता नहीं है इस नए फीचर का, तो वो उस वीडियो को देख के ना वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। तो आपको यहाँ पे नीचे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जिनको आप यहाँ पे यूज़ करके इसमें मज़ीद अर्निंग कर सकते हैं और यहाँ पे इसके लेवल को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे सेंटर में जो जैसे आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो आपके कॉइन इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, डेली के जो कॉइन आपको माइन करने के लिए मिलते हैं, अगर आपने वो टैप करके ख़त्म कर लिए हैं तो यहाँ पे फुल एनर्जी के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको जितने भी इनके कॉइन डेली मिलते हैं वो दोबारा इनकी आपकी एनर्जी के हिसाब से वो फुल होंगे। और यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है, यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन है। ये देखिए, मैंने जो कार्ड यहाँ पे क्लेम किए हुए हैं, इस तरह 24 घंटे के बाद यहाँ पे डेली एक इनके क्वेस्ट आते हैं, जिसमें इनके आपको ये कार्ड यहाँ पे क्लेम करने होते हैं। डेली कार्ड क्लेम करने पर आपकी पर हावर की स्पीड यहाँ पे इंक्रीज़ होगी और अपने यहाँ पे दोस्तों को भी इनवाइट कर सकते हैं। दोस्तों, आने वाले सेशन में यहाँ आपको कुछ टास्क मिलेंगे, जिनको आप यहाँ पे टास्क कंप्लीट करके आप यहाँ से भी अपनी मैनिंग इंक्रीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे डेली रिवार्ड पे अगर आप क्लिक करें तो डेली चेक इन के हिसाब से यहाँ आपको कॉइन भी डेली मिलते रहेंगे, अगर आप यहाँ पे कोई दिन स्किप नहीं करते। तो इस तरह आपने ये सारे टास्क कंप्लीट कर लेने हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे एयर ड्रॉप वाले सेक्शन में आते हैं तो यहाँ पर वैलिड कनेक्ट का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वैलिड कनेक्ट कर लिया। अगर आपका भी यहाँ पे ऑप्शन शो हो गया है तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों, अगर यहाँ आप 3 बार टाइप करते हैं तो ये आपका जो गोल सर्कल जहाँ पे आप डेली टाइप करते हैं इसका इनका कलर चेंज हो जाएगा। और यहाँ आपने कुछ लेटर टाइप करने हैं, जिससे आपको ये सामने वाला रिवार्ड जो आपको शो हो रहा है ये आपको मिल जाएगा। इस तरह आपके कॉइन मज़ीद इंक्रीज़ हो जाएंगे। तो सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे ग्राफ में भी दिखा दूंगा कि किस तरह आपने ये लेटर यहाँ पे टाइप करने होते हैं। अगर आप यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे तो आपको डॉट मिलेगा, और अगर आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके पास यानी कि एक लकीर नुमा जो दिखाई दे रहा लेटर, इस तरह यानी कि आपका ये टाइप होगा। तो आपने ये सारा यहाँ पे इस तरह टाइप कर लेना है। दोस्तों, एंड पे मैं आपको एक ग्राफ दिखाऊंगा जिसको आपने समझ लेना है और इसी तरह से ये लेटर आपने ये सबमिट करने हैं, जिससे आपको रिवार्ड मिल जाएगा। तो ये बात समझने वाली है कि अगर आप यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करते हैं तो आपको ये सीधी लाइन जो नज़र आ रही है इस तरह यानी कि आपको ये लेटर टाइप होगा। जो अगर आप सिर्फ एक बार क्लिक करते हैं तो आपको ये डॉट वाला जो सेशन दिखाई दे, जैसा इनके ये डॉट नज़र आ रहे हैं इस तरह यानी कि आप ये लेटर टाइप करेंगे। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे ये सारे लेटर टाइप कर लिए हैं और अपना रिवार्ड हासिल कर लिया है। दोस्तों, 24 घंटे में आपको ये टास्क एक बार मिलता है, इसके बाद नया आपको एक टास्क मिलेगा। जिस तरह आप डेली यहाँ पे एक टास्क कंप्लीट करके रिवार्ड हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, आज का जो मैंने ये टास्क कंप्लीट किया है इसका मैं आपको ग्राफ दिखाता हूँ। इस तरह आपने ये टास्क भी कंप्लीट करना है। अगर आपने लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये आपको जो सीधी लाइन नज़र आ रही है तो ये वाला यानी कि लेटर आपके सामने टाइप होगा। जो अगर आपने एक बार यहाँ पे टेक टेक किया है तो टाइप करेंगे जिस तरह, तो यहाँ यानी कि एक बार यानी कि डॉट वाला ये आपके सामने ये लेटर ये टाइप होगा। इस तरह आप यानी कि बारी बारी इस तरह यानी कि ये टाइप करेंगे तो ये वाला लेटर आपके सामने ये टाइप हो जाएगा। तो आपने इस ग्राफ को समझ लेना है और इसी हिसाब से आपने ये आज का जो टास्क है ये कंप्लीट करना है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।